दोस्तों आजकल की यंग जनरेशन सुपर बाइक के लुक और उसकी स्पीड से बहुत ज्यादा अट्रैक्ट होती है। पर क्या आपको पता है कि वर्ल्ड की सबसे सुपर फास्ट बाइक कौन सी? डॉग टोमाहॉक वर्ल्ड की सबसे फास्टेस्ट सुपर बाइक है, जिसकी ऑन एवरेज स्पीड की अगर बात करें तो वो है 350 माइल पर आवर। और मजे की बात यह है दोस्तों कि अभी तक कोई और ऐसा बाइक नहीं निकला है जो इस बाइक को टक्कर दे। है ना दोस्तों, एक कमाल का इंटरेस्टिंग फैक्ट। कमेंट पे जरूर बताना कि आपको यह फैक्ट कैसा लगा, और इसी तरह के फैक्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।